ਕੀਤਾ 7 ਵਜੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਕਿਦਣ ਕਿਦਣ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਤੇ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਕੋਈ ਕਾਰਵਾਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕਾਰਵਾਈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਧਰਨਾਕਾਰੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਵੀ ਪੁਲਿਸ ਤੇ ਸਿਆਸੀ ਦਬਾਅ ਹੈ ਸਿਆਸੀ ਦਬਾਅ ਚ ਕੋਈ ਸਿਆਸੀ ਦਬਾਅ ਚੱਕਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਗਾ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਲਿਖਿਆ ਸਿਆਸੀ ਦਬਾਅ ਤਾਂ ਆਵੇ ਨਾ ਇਹ ਤਾਂ ਪਰਚਾ ਦਿੱਤਾ ਡਾਕਟਰ ਦਾ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਲਿਖ ਦੇ खबर तरन तारण तो है जिथे के मृतक नौजवान की लाश भिखीविंड थाने के बाहर रख के परिवारिक मैंबर ने चक्का जाम कर दिता। मृतक की पत्नी का कहना है कि उसके पति का दिन दिहाड़े कतल किया गया तो पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की है, इसलिए उन्होंने थाने के बाहर धरना लगाया ताकि दोषियों से कतल का मामला दर्ज किया जाए। इस संबंधी गलबात करदिया थाना मुखी सरबजीत सिंह ने कहा कि परिवारिक मैंबर के बयान के आधार पर बनती कार्रवाई की जाएगी, जिस उत्ते मृतक के वारसा ने यकीन करदिया मृतक की लाश चुक ली तो अपने घर लै गए तो धरना समाप्त कर दिता। इतने दसनयोग है कि मृतक हरपाल सिंह का करीब 1.5 साल पहला विआह होया सी ते उसकी एक छोटी बच्ची भी है। की नाम है? पुलिस ने कोई कारवाई नहीं की? अज धरना किस वजह करके लाया? हुण पुलिस वालों परचा किया गया है? हरपाल सिंह कि चार दिन हो गया ਉੱਥੇ ਆਪਣਾ ਲਾ ਛੱਡਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਸ਼ੀਨ 'ਚ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮਾਰਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕੋਈ? ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਨਾਲ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ ਪਰ ਜਾਣਦਾ ਉਹ ਨਾਰਲੀ ਦੇ ਆ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਮੰਡ ਵਿਹਾਰ ਨਹੀਂ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਆਣ ਕੇ ਝੇੜ ਕੇ ਮਾਰ ਘੱਟਿਆ ਤੇ ਉਹ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਧਰਨਾ ਲਾਇਆ ਕਿਸੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਨੇ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਨੇ ਆਸ਼ਵਾਸਨ ਦਵਾਇਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆ ਕੇ? ਹਾਂਜੀ ਹੁਣ ਵਾਦੇ ਆ ਵੀ ਆਹ ਪਰਚਾ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਾਬੀ ਤੁਸੀਂ ਸੰਤੁਸ਼ਟ ਹੋ? ਹਾਂਜੀ 302 ਦਾ ਪਰਚਾ। मेरा नाम बचित्र सिंह किसान मजदूर संघर्ष कमेटी का आगू हाँ, जून का सकत्र है। किस चीज़ में लैके भिखीविंड थाने के बूहे गाड़ी धरना लाया? ये वेखो जी, हरपाल सिंह सन ऑफ निर्मल सिंह पिंड बूड़चंद, इन्हों जो परसों चौथ का वा ये उदन का ही कतल होया पिया वा, पर यह पुलिस जी उदन की सुती पी है, ये मुड़ के हस्पताल लै गए ਉਧਰ ਇਹਨਾਂ ਮਾੜਾ ਚੰਗਾ ਪਰਚਾ ਕਰਕੇ ਅਜੇ ਕੋਈ ਮਦਈ ਨਹੀਂ। ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਧਾਰਾ ਲਾ ਕੇ ਪਰਚਾ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ? ਇਹਨਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਧਾਰਾ ਲਾਤੀ ਸੀ 308, ਹੁਣ ਕਤਲ ਦੀ ਧਾਰਾ ਲਾਉਣੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਕਤਲ ਦੀ ਧਾਰਾ ਲਾਈ ਆ ਮੰਨਿਆ SHO ਸਾਹਿਬ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਇਹਨੇ ਬੰਦੇ ਵੀ ਰਿਸ਼ਟ ਕਰ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਰੱਖਾ ਹੀ ਦੇ ਤਾਂ ਉਹ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਠੰਡ ਪਵੇ। ਜਿੱਦਾਂ ਉਹ ਪਰਿਵਾਰ ਮਜ਼ਦੂਰ ਪਰਿਵਾਰ ਆ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਮਗਰ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਉਹ ਹੀਲਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਅਜਿਹੀ ਢਿੱਲੀ ਕਾਰਜਕਾਰੀ ਤੇ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? ਇਹ ਢਿੱਲੀ ਕਾਰਜਕਾਰੀ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਦਿਸਣੀ ਤੇ ਜਿਵੇਂ MLA ਦੇ ਇਸ਼ਾਰਿਆਂ ਤੇ ਚੱਲਣ ਦਾ ਸਾਰੇ, ਇਹ ਕਰਦੇ ਕੱਖ ਨਹੀਂ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਹੀ ਪਤਾ, ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਪਰਸੋਂ ਚੌਥ ਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਉਦੋਂ ਦੀ ਕਰਕੇ ਬੰਦੇ ਅਰੈਸਟ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਪਰ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਆ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਡਸ ਤੋਂ ਮਾਸ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਗੁੰਡੇ ਰਾਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਪੁਲਿਸ ਆ। ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਜੋ? ਅਸੀਂ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਵੀ ਇਹ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਮਿਲੇ। 302 ਦਾ ਪਰਚਾ ਕਰਤਾ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ, ਪਰਚਾ ਕੀਤਾ ਵਾ, FIR ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਆ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਵੀ ਤਗੜੇ ਤੇ ਕਾਰਵਾਈ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹ ਬੰਦੇ ਛੇਤੀ ਤੋਂ ਛੇਤੀ ਅਰੈਸਟ ਕਰਕੇ ਸਵੇਰੇ ਦੇਣ। ਜੇਕਰ ਇਹਨਾਂ ਅਰੈਸਟ ਕਰਕੇ ਬੰਦੇ ਨਾ ਭਲ ਕੇ ਫੜੇ ਤੇ ਫਿਰ ਥਾਣੇ ਗਾੜੀ ਧਰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੱਗਾ। ਕਿਵੇਂ ਥਾਣੇ ਦੇ ਬੂਰੇ ਗਾੜੀ ਧਰਨਾ ਲਗਾਇਆ ਗਿਆ? ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਧਰਨਾ ਲੱਗਾ? ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਵੀ ਜੇ ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਬਲੰਟ ਸੱਟਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਕੁਰਬਾਨਾਂ ਦੇ ਵਜੇ ਆ 302 ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਿਆਨ ਲਗਾਤਾ, ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਜੋ ਕਾਰਵਾਈ ਬਣਦੀ ਉਹ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਸਰ ਇਹ ਧਰਨਾਕਾਰੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਵੀ ਪੁਲਿਸ ਤੇ ਸਿਆਸੀ ਦਬਾਅ ਹੈ?
सियासी दबाव कोई सियासी दबाव का चक्कर ही है नहीं गा डॉक्टर ने एक्सीडेंट लिखे सियासी दबाव नहीं तो परचा दिता डॉक्टर ने एक्सीडेंट लिखे सर बंदे वगैरह कोई अरेस्ट किए जा रहे नहीं अज तो अज डेथ हुई है बंगला टीवी लई तरन तारण तो बलजीत सिंह की रिपोर्ट किदन की गल है पुलिस ने कोई कारवाई नहीं की ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਸਾਡਾ ਮੁੰਡਾ ਮਾਰ ਘੱਟਿਆ ਇੱਥੇ ਦਾਤਰ ਮਾਰ ਕੇ ਕਿਰਪਾਨਾ ਮਾਰ ਕੇ ਸਰ ਇਹ ਧਰਨਾਕਾਰੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਵੀ ਪੁਲਿਸ ਤੇ ਸਿਆਸੀ ਦਬਾਅ ਸਿਆਸੀ ਦਬਾਅ 'ਚ ਕੋਈ ਸਿਆਸੀ ਦਬਾਅ ਦਾ ਚੱਕਰ ਹੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਗਾ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਲਿਖਿਆ ਸਿਆਸੀ ਦਬਾਅ ਤਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਪਰਚਾ ਦਿੱਤਾ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਲਿਖ ਦਿੱਤਾ खबर तरन तारण तो है जिथे के मृतक नौजवान की लाश भिखीविंड थाने के बाहर रख के परिवारिक मैंबर ने चक्का जाम कर दिता। मृतक की पत्नी का कहना है कि उसके पति का दिन दिहाड़े कतल किया गया है, पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की है, इसलिए उन्होंने थाने के बाहर धरना लगाया ताकि दोषियों से कतल का मामला दर्ज किया जाए। इस संबंधी गलबात करदिया थाना मुखी सरबजीत सिंह ने कहा कि परिवारिक मैंबर के बयान के आधार पर बनती कार्रवाई की जाएगी, जिस उत्ते मृतक के वारसा ने यकीन करदिया मृतक की लाश चुक ली तो अपने घर लै गए तो धरना समाप्त कर दिता। इतने दसनयोग है कि मृतक हरपाल सिंह का करीब 1.5 साल पहला विआह होया सी ते उसकी एक छोटी बच्ची भी है। की नाम है? किदन की गल है? पुलिस ने कोई कारवाई नहीं की? अज धरना किस वजह करके लाया? परचा किया गया है अपना निर्मल सिंह जी। की गल बात है जेड़ा तुम भिखे थाने के गाड़ी धरना लाया है? ये गल बात जी सानू इंसाफ नहीं मिल रहा सा मुंडा मार घटिया इतने दातर मार के कृपाना मार के। की नाम है मुंडे का? हरपाल सिंह। यह गल किदन दी है? गल 4 दिन हो गए उत्थे अपना ला छड्या उन्होंने मशीन च अमृतसर। जिन्हां ने मारिया उन्हां दा पता लगा कोई? उन्होंने मैनूं ना पता नहीं मुंडिआं नूं पता है पर जाण दा नारली दे आ साडा कोई मंद विहार नहीं जिवें कुड़ी आण के ते झेक के मार घटिया। ते हुण जिहड़ा अज धरना लाया किसी अधिकारी ने पुलिस दे ने आश्वासन दवाया तुहानूं आ के? हाँ जी हुण वादे आ वी आप परचा कर दिंदे आ। किस तरह बाबी तुम संतुष्ट हो? हाँ जी 302 का परचा। नाम है अपना? मेरा नाम बचित्र सिंह किसान मजदूर संघर्ष कमेटी का आगू जून का सकत्र है। किस चीज नु लेके भिखीविंड थाने दे बूहे गाड़ी धरना लाया तुम? ये देखो जी हरपाल सिंह सन ऑफ निर्मल सिंह पिंड बूड़चन इन्हों का जो परसों चौथा वा ये उदन का ही कतल होया पिया पर ये पुलिस जी उदन की सुती पी है ये मुड़ के हस्पताल लै गए उधर इन्हें माड़ा चंगा परचा करके अजे कोई मदई नहीं। धारा ला के परचा किया? इन्हें पहले धारा लाती ही 308 हूँ कतल की धारा लानी है कतल की धारा लाई है मनिया SHO साहब पर अही इन्हें बंदे भी रिश्त कर तो उन्होंने सुराखा ही दे परिवार को ठंड पवे जिदा वह परिवार मजदूर परिवार आदा कोई भी मगर जोड़ा वा वह हीला नहीं रह गया। पुलिस की अजि ढिली कारजगारी से की कहना चाहोगे? ये ढिली कार्यकारी पुलिस की दिसनी थी जिम्मे MLA के शहर से चलन डे सारे ये करते कख नहीं इन्हों सारा ही पता जिदा हम परसों चौथ की कार्रवाई नहीं तो उदन की करके बंदे अरेस्ट कर सकते पर नहीं ये साड़ी जी तरन तारण की पुलिस आ ये जी डस तो मासनी ये गुंडे राज की जी पुलिस आ। किस तरह की मंग करते जो? अही मंग करते भी ये परिवार को नसाह मिले 302 का परचा करता हूँ इन्हें परचा किया वा FIR देती है हूँ अं भी तगड़े तो कार्रवाई जिनी भी हो तो बंदे छेती तो छेती अरेस्ट करके सवेरे देन जेकर इन्ह अरेस्ट करके बंदे ना भल के फड़े तो फिर थाने गाड़ी धरना जरा इस तरह ਕਿਵੇਂ ਥਾਣੇ ਦੇ ਬੂਰੇ ਗੜੀ ਧਰਨਾ ਲਗਾਇਆ ਗਿਆ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਧਰਨਾ ਲਗਾਇਆ? ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਵੀ ਜੇ ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ ਨੇ
डॉक्टर ने ब्लंट सत्तां दित्तियां कहिंदे साडे बंदे दे कुरबानां ते बचे आ 302 दा वादा कीता जाए ते इन्हां ने बयान लिखाता उहदे मुताबिक जो कार्रवाई बनती है उह कर दित्ती है। सर इह धरनाकारी कह रहे आ वी पुलिस ते सियासी दबाए सियासी दबा कोई सियासी दबा का चक्कर ही नहीं डॉक्टर ने एक्सीडेंट लिखे सियासी दबा तो पर्चा दिता डॉक्टर ने एक्सीडेंट लिख लिया सर बंदे वगैरह कोई अरेस्ट किए जा रहे हैं नहीं अज तो अज डेथ हुई है मंगला टीवी लई तरन तारण तो बलजीत सिंह की रिपोर्ट।